आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा नुस्खा बताने वाला हूं, जो आपकी खांसी को बहुत ही तेजी से और आसानी से ठीक कर सकता है। यह होम रेमेडी बहुत ही प्रभावी है और आपको बेहतर परिणाम देगी। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको केवल 5 इंग्रेडिएंट्स की जरूरत होगी, जो आसानी से आपके किचन में उपलब्ध हो सकते हैं। काली मिर्च। काली मिर्च में एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज होती हैं, जो आपकी सांस की नालियों में जमा कफ को पतला करके साफ करती हैं। काला नमक। काला नमक सभी तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को दूर करती है और खांसी को कम करती है। अजवाइन। अजवाइन चेस्ट कंजेशन को दूर करने और खांसी को ठीक करने में मदद करता है। छोटी इलायची। छोटी इलायची थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करती है और खांसी को कम करती है। अदरक। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, जो चेस्ट कंजेशन को दूर करती हैं और खांसी को कम करती हैं। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर आप एक दवा बना सकते हैं। इसे दिन में 10 मिनट के अंदर अंदर लेने से आपकी खांसी में काफी राहत मिलेगी। अगर आपकी खांसी पुरानी है तो इसे 3 से 7 दिन तक लेना चाहिए। इसे लेने के बाद किसी ठंडी चीज या खट्टी चीज का सेवन ना करें और स्मोकिंग से बचें। यह नुस्खा बच्चों को भी दिया जा सकता है, लेकिन उन्हें 10 साल से कम उम्र के बच्चों को देना नहीं चाहिए। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।